છઠ પૂજા માટે મુસાફરોની સુવિધા વડોદરા ડિવિઝન દ્વારા અંકલેશ્વરથી સમસ્તીપુર મોટે અનરિઝવર્ડ સ્પેશિયલ ટ્રેન દોડાવશે આગામી છઠ પૂજાના તહેવારને ધ્યાનમાં રાખીને પશ્ચિમ રેલવેના વડોદરા ડિવિઝન દ્વારા મુસાફરોને તેમના વતન પહોંચવામાં મદદ કરવામાં ઉદ્દેશ્યથી એક મહત્ત્વપૂર્ણ નિર્ણય લેવામાં આવ્યો છે ખાસ કરીને પૂર્વીય ઉત્તર પ્રદેશ અને બિહાર તરફ જતા મુસાફરોની ભીંડને ધ્યાનમાં રાખીને અંકલેશ્વર સ્ટેશન પરથી અન રિઝવર્ડ સ્પેશિયલ ટ્રેન નંબર

મેક્સી બીના સગોર દમોહ કટની મુદ્રા સતના પ્રયાગરાજ પંડિત ઉપાધ્યાય મેક્સીપુર બક્સર અણાય પાટલીપુત્ર હાજીપુર અને મુજફ જેવા મુખ્ય સ્ટેશનોનો સમાવેશ થાય છે વડોદરા ડિવિઝનના અધિકારીઓએ જણાવ્યું હતું કે આ અનરિઝર્ડ સ્પેશિયલ ટ્રેન છઠ પૂજાના સમયગાળા દરમિયાન મુસાફરોને રાહત આપશે અને તેમને સુરક્ષિત રીતે તેમના સ્થાને મદદ કરશે તમામ મુસાફરોને વિનંતી કરવામાં આવી હતી કે તેઓ ટ્રેનના સમય અને સ્ટોપેજ અંગેની વધુ માહિતી માટે રેલવેની સત્તાવાર વેબસાઇટ અથવા પૂછપરછના કેન્દ્રનો સંપર્ક કરે આ પ્રસંગે ટ્રેનમાં મુસાફરી કરવા પહોંચેલ મુસાફરો માટે પ્રભુ સેવા ટ્રસ્ટ દ્વારા પેસેન્જરો પાણીની બોટલ તેમજ છાસનું વિતરણ કરવામાં આવ્યું હતું આ પગલું રેલવે દ્વારા તહેવારો દરમિયાન મુસાફરોની વધારાની ભીડને નિયંત્રિત કરવા અને તેમની યાત્રાને સુગમ બનાવવાના પ્રયાસો નો એક ભાગ છે રિપોર્ટર જાવેદ શેખ અંકલેશ્વર नमस्कार ये ट्रेनों में जो दिवाली और छठ की भीड़ को देखते हुए हमने इस साल बड़ौदा से पांच ट्रेनें हर हफ्ते स्पेशल चलाई थी तब ये हमारे ध्यान में आया कि हमारे भरूच अंकलेश्वर वेल्ट से इस एरिया से बड़ी संख्या में यात्रीगण जो है उनको जाना है ईस्टर्न सेक्टर में उनको यूपी जाना है प्रयागराज जाना है बक्सर जाना है पटना जाना है तो हमने जो रिक्वेस्ट दी उसके ऊपर पश्चिम रेलवे मुख्यालय और रेलवे बोर्ड ने ये स्पेशल ट्रेन पहली बार जो है यहाँ से चलाई है जो अंकलेश्वर भरूच से चलेगी और यहाँ से जो पैसेंजर्स है उनको हम कन्विट ले जाएंगे तो ये पहली बार अंकलेश्वर शुरू हुआ है ये हमेशा चलेगा और इससे अभी जो है करीब 300 से 400 पैसेंजर्स आज अंकलेश्वर पैसेंजर से एक्सपेक्टेड है करीब 500 सौ पैसेंजर भरूच से एक्सपेक्टेड है साथ ही में जो बड़ोदा में भी करीब 400 पैसेंजर्स इस ट्रेन का वेट कर रहे हैं तो जो लोग काफी दिनों से वेट कर रहे थे और जिनको और जगह ट्रेन मिल नहीं पा रही थी बड़े दूर जाना पड़ रहा था तो मुख्यतः भरूच अंकलेश्वर दहेज इस बेल्ट में जो हमारे भाई बहन काम करते हैं और जिनको छठ में प्रवास करना है उनके लिए सुविधा जो है रेल मंत्रालय ने विशेष रूप से दी हुई है और इसके साथ ही हम ख्याल हैं कि पहली बार हो रहा है फिर भी जो पैसेंजर्स रखें उनकी सुविधा के लिए वो लोग कंफर्टेबली आए उनका एक छोटा सा होल्डिंग एरिया बनाया है पानी की सुविधा की गई सी में हमारे जो अच्छे कॉर्पोरेट मित्र है उन्होंने आज सबके लिए अलग से पानी की बोतल और छाछ का भी इंतजाम किया जो हर सफर में होता है तो हमें पूरी उम्मीद है कि इससे जो हमारे यात्रीगण है इस बेल्ट के अखिलेश्वर भरूच के उनकी सुविधा होगी और वो कंफर्टेबली इसके आगे जो है यहाँ से प्रवास कर पाएंगे धन्यवाद ये अभी यात्रा स्पे, दिवाली स्पेशल का है छठ स्पेशल का है अभी ये दो गाड़ियां चल रही है आज और कल की दो दिन ही भीड़ है अगर भीड़ और हमें उम्मीद होगी तो गाड़ियां रेलवे ने रखी हुई है जरूरत पड़ेगी तो एक और गाड़ी भी चला लेंगे तो ये पूरी प्लानिंग है ये जैसे आपको मैं पहले एक वॉर रूम बना है बड़दा में शेर पश्चिम रेल मुख्यालय में मंत्रालय में

हम लोगों के लिए एक ऐसा सौभाग्य प्राप्त हुआ है कि हम लोगों का बिहार यूपी वाले हम लोग जितने लोग हैं हम लोगों का सबसे बड़ा त्यौहार होता है छठ पर्व इस पर्व के अवसर पर हम लोग अपने नजर से देखते हैं और खुद भी भुगत चुके हैं कि अवध एक्सप्रेस जो कि अंकलेश्वर से खुलती है हर रोज डेढ़ सौ से दो सौ व्यक्ति टिकट कंफर्म होने के बावजूद भी ट्रेन में नहीं चढ़ पाते हैं रोते हुए अपने घर को वापस चले जाते हैं यहां पर भारत सरकार का कोटि कोटि नमन है कोटि कोटि धन्यवाद है कि हम लोगों का यूपी बिहार वालों के लिए आज और कल दो दिन स्पेशल ट्रेन अंकलेश्वर शहर से दिया है अंकलेश्वर रेलवे स्टेशन से दिया गया है इसके लिए भारत सरकार का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं धन्यवाद